मौके को जो है डिटेन करने की कोशिश की जा रही है, उनको आगे बढ़ाया जा रहा है। पुलिस जो है यहाँ पर लाठी भी जो है कहीं ना कहीं चलाई जा रही है। आप देख सकते हैं किस तरह की लाठी चलाते हुए यहाँ से ले जाया जा रहा है। यहाँ पर देखिए राहुल गांधी आगे जाते हुए उनको रोका जा रहा है, पुलिस उनको रोकने की कोशिश कर रही है, लेकिन फिर भी वो हाथरस की ओर बढ़ते हुए जा रहे हैं। पुलिस उनको जो है वो रोक रही है और यहाँ पर देखिए कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के बीच में और जो है पुलिस के बीच में कहीं ना कहीं हाथापाई हो रही है। यूपी पुलिस कोशिश कर रही है। यहाँ पर ये यमुना एक्सप्रेसवे है, तमाम यहाँ पे दृश्य देख रहे हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस और साथ में राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी के